इलेक्ट्रॉनिक डोर लॉक इंस्टॉलेशन कंप्लीट विथ रिमोट की। ये देख सकते हो गेट लग गया है। ये की है वायरलेस की, रिमोट किट के साथ आती है। ये आपका एंटीना है रेंज बढ़ाने के लिए। देख सकते हो गेट खुल गया है। रेंज चेक करते हैं कहाँ तक की रेंज में कवर करता है। गेट खुल गया, देख सकते हो। कंप्लीट हुआ हमारा।